अस्सलाम वालेकुम। आई एम डॉक्टर ज़ैद आगा इब्राहिम। मैं कैरोप्रैक्टर हूँ और मैं डॉक्टर आगा इब्राहिम क्लिनिक में बैठता हूँ कराची वाले। और हमारे दो ब्रांचेस हैं कराची और इस्लामाबाद। तो आई एम हेड ऑफ़ कराची, आई रन द कराची ऑफिस। और मेरे साथ मरीज़ हैं मिस्टर फैसल। ये गर्दन के और लोअर बैक के इश्यूज़ में मुब्तला हैं काफ़ी टाइम से, काफ़ी अरसे से। तो इनसे पूछते हैं कि भाई कितने टाइम से ये प्रॉब्लम में है, कहाँ कहाँ गए और क्या चीज़ इन पे काम नहीं की जो हमारे पास आई है। मेरा नाम फैसल है। मैं बैंकर हूँ बाय प्रोफेशन। मुझे काफ़ी टाइम से गर्दन में बहुत ज़्यादा तकलीफ थी और ऑफिस में मुझे काम करने में बड़ी तकलीफ होती थी, रात को सोने में तकलीफ होती थी। तो मैं डॉक्टर्स के पास गया, किसी ने मुझे दवाइयाँ दी, किसी ने मुझे फिजियोथेरेपी रेकमेंड की, लेकिन किसी से सही नहीं हो रहा था। फाइनली डॉक्टर्स जब दवाइयों से ठीक नहीं हो रहा था तो डॉक्टर्स ने मुझे फिर सर्जरी रेकमेंड की। लेकिन ऑब्वियसली सर्जरी एक थोड़ी सी रिस्की चीज़ है, तो मुझे फिर दूसरे ऑप्शन एक्सप्लोर करने की दूसरा ऑप्शन की तरफ मैं गया। किसी ने फिर मेरे दोस्त ने रेफर किया डॉक्टर जैद और आगा के पास कि वहाँ क्या है, वहाँ पे बहुत सारे लोग गए हैं और वहाँ के ठीक होके आए हैं। जैसे आपने फैसल की कंडीशन के बारे में सुना आपने, अब हम आपको एक डेमो देंगे कि हम कैसे इनकी ट्रीटमेंट करते हैं। फुल स्पाइन की, इनकी नेक से लेकर लोअर बैक की हम एडजस्टमेंट करेंगे मैन्युअली कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट के ज़रिए। एंड देन हम एक्टिवेटर गन इन पे इस्तेमाल करेंगे। व्हाट द एक्टिवेटर गन डज, वो प्रिसाइसली फोकस वर्टेब्रल एडजस्टमेंट करती है, खासतौर पर इनके सर्विकल पे जो ज़्यादा प्रॉब्लम्स है वहाँ पे। फैसल रिलैक्स करें, बिल्कुल इजी। थोड़ा सा हम इसको और स्ट्रेच करेंगे अपनी तरफ। ठीक है, इजी। ओके, गुड। नाउ फैसल लुक ओवर देयर, उधर देखें आप। अब हम उसको थोड़ा सा इस साइड पे स्ट्रेच करेंगे। या रिलैक्स। ओके, गुड, परफेक्ट। वैसे तो जबान संभालेगा, दांतों में लगे। अब इनकी हम पुल ओवर थ्रस्ट करेंगे तो थोड़ा सा इनकी स्पाइन की अलाइनमेंट होगी फ्रॉम टॉप टू बॉटम। ओके, गुड। अब हम इनकी फुट अलाइनमेंट करेंगे क्योंकि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है कि हमें पेल्विस से एडजस्टमेंट करनी है इनकी। तो फुट के जरूर हम खींचेंगे जरा लोअर बैक को। इजी फैसल। ओके, गुड। ओके, परफेक्ट। अब हम इनकी लंबार की एडजस्टमेंट करेंगे, लंबार एंड पेल्विस की। ठीक है, तो साइड वे मैनिपुलेशन। फैसल को रिलैक्स कीजिएगा, ढीला। ओके, गुड। अब ये हम एक्टिवेटर गन इस्तेमाल करेंगे। ये कैरोप्रैक्टर इस्तेमाल करते हैं वर्ल्ड वाइड। दिस इज़ फॉर फोकस्ड वर्टेब्रल एडजस्टमेंट, क्योंकि अभी तो हमने इनकी जनरल एडजस्टमेंट की है, सर्वाइकल की और लंबार की। अब इनकी फोकस्ड करेंगे जिस डिस्मेंट के प्रॉब्लम है। इनका जो एक्चुअल प्रॉब्लम जो आया था एमआरआई में, वो C5 C6 और C6 7 में आया था। इनकी डिस्क हर्निएट कर रही थी और नर्व को दबा रही थी। तो दिस एक्टिवेटर गन विल हेल्प एडजस्ट हिज वर्टेब्रा। असल रिलैक्स करें। जब भी मेरा सेशन जो हुआ है इसमें अल्लाह का शुक्र है कि पहले अभी जब मैं आया था तो मूवमेंट मेरी थोड़ी सी यहाँ रिस्ट्रिक्ट हो रही थी नेक की। तो वो नेक की मूवमेंट मेरी बहुत बेहतर हो गई है। और मेरी जो नमनेस थी हाथों की वो भी अल्लाह का शुक्र है कि वो बेहतर हो गई, और 60-70% जो है वो मैं अभी बेहतर फील कर रहा हूँ। मैं आप लोग सबसे भी रेकमेंड करूँगा कि जिन जिन को ये तकलीफ़ है, या बहुत कॉमन आजकल ये पेन स्टार्ट हो गया है लोगों को, क्योंकि बैठने का काम बहुत ज़्यादा होता है। तो जिस जिसको ये तकलीफ़ है वो ज़रूर डॉक्टर आगा और डॉक्टर जैद के पास आएँ और इनके पास अपने इलाज कराएँ। और इस होप के साथ कि वो ज़रूर ठीक हो जाएँगे। और इस बात का सुकून और इत्मीनान रखें कि आप इनके पास आएँगे तो आप अपने आप को बिल्कुल सेफ़ हैंड में समझें। थैंक यू।